मॉर्निंग चिल्ड्रेन, क्लास UKG, सब्जेक्ट इंग्लिश, एक्टिविटी साउंड ऑफ द एनिमल। साउंड माने आवाज। इन जानवर के आवाज कैसे हैं? कैट, कैट मीन्स बिल्ली, बिल्ली की आवाजें कैसी है? म्यूज। डॉग, डॉग का आवाज बार्क्स। क्रो, क्रो का आवाज का। लायन, लायन का आवाज रोर्स, लायन मीन्स शेर। स्नेक, स्नेक की आवाजें हिश। कोयल, कोयल का कुन कुन, कोयल कैसी आवाज करती है? एलिफेंट ट्रम्पेट्स। मंकी चैटर्स, मंकी का आवाजें चैटर्स। पिग ग्रैंड्स। हॉर्स नाई। बर्ड चिड़ी, बर्ड बनी चिड़िया, चिड़िया का चिरिप्स। कॉक क्लुक्स, कॉक मीन्स मुर्गा। इन जानवरों की इस तरह की आवाज़ें होते हैं। बच्चे पेज नंबर 36 के ये साउंड ऑफ द एनिमल्स तुम लोग याद कर लोगे। ओके।